नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल सारा फॉर यू में। मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त अवधेश कुमार। और इस वीडियो में हम करने वाले हैं कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग, और जो है कंपनी इसका डेल मल्टीमीडिया कीबोर्ड। और ये कीबोर्ड जो है मैंने ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदा है, और इसकी प्राइस पड़ा हमें 500 रुपीज़। और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मल्टीमीडिया कीबोर्ड डेल। और इसको हम पॉलीथीन को यहाँ से निकाल देते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं डेल मल्टीमीडिया कीबोर्ड, और यहाँ पर कुछ इसके स्पेसिफिकेशन देख सकते हैं आप। यहाँ पर आपको दिख सकता है कि इसका इनपुट वोल्टेज जो है 5 वोल्ट 50 मिली एम्पियर है, और इसके यहाँ पर आपको डायमेंशन दिख सकता है। और इसके बाद आप इस साइड में यहाँ पर देख सकते हैं डेल मल्टीमीडिया कीबोर्ड। ओके, और ये कीबोर्ड देखने में आपको कुछ ऐसा ही दिखता है अंदर भी। और इसका ये मॉडल नंबर है KB216। तो चलिए इसको हम जल्दी से ओपन कर लेते हैं। और यहाँ से आपको ओपन करना है ऐसे। और यहाँ जैसे आप इसको ओपन करते हैं तो यहाँ आपको इसके अंदर भी एक बॉक्स मिलता है, और यहाँ भी अंदर इसके कुछ कोड दिए गए हैं। मेड इन चाइना, कलर इसका ब्लैक है। मैन्युफैक्चर डेट यहाँ पर दिया गया है 2020 दिसंबर। और यहाँ पर डेल का लोगो आपको दिया गया है, और इस साइड में कुछ चाइनीज़ में लिखा गया है, जिसे आप पढ़ सकते हैं अगर पढ़ना चाहें तो। और यहाँ से हम इसको खोलते हैं, और यहाँ पे आपको मिलेगा इसका कीबोर्ड। सॉरी, शायद इधर से नहीं खुलेगा, यहाँ से खुलेगा। इसको यहाँ से ओपन करेंगे, और इसको यहाँ से, और इसको यहाँ से इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पे आपको मिल जाएगा इसका कीबोर्ड, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा यूज़र मैनुअल। इसको आप पढ़ सकते हैं, इसके बारे में दिया गया है। इसको हम रखते किनारे पे, और ये हमारा है कीबोर्ड। इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं। तो ये है आपका कीबोर्ड। इस साइड में आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसका स्टैंड है, यहाँ से एकदम स्मूथ एकदम। और यहाँ पे कुछ इसके स्पेसिफिकेशन दिए गए हैं, जिसे आप पढ़ सकते हैं। और हम देखते हैं इसके बटन्स पे। तो यहाँ पर फुल कीबोर्ड है, और यहाँ पर मल्टीमीडिया कंट्रोल भी दिए गए हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। म्यूट का बटन है, आवाज़ का। और फिर इधर आप काफ़ी अच्छे डिज़ाइन में इस कीबोर्ड को देख सकते हैं। और यहाँ पर डेल का लोगो दिया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर इसकी लाइटें दी गई हैं, और ये बटन दबाने में काफ़ी आसान पड़ेगा आपको। बहुत ही स्मूथ इसके बटन हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए।